हेलो ऑल, थोड़ी सी ना इमरजेंसी आ गई कोचिंग में, तो मेरे को जल्दी जाना पड़ेगा। देखते क्या हुआ है, जल्दी जाना पड़ेगा यार। थोड़ा जल्दी जल्दी चलते हैं। थोड़ा जल्दी जाना पड़ेगा, पता नहीं क्या इमरजेंसी आ गई कोचिंग में। बच्चों का फोन आया था कि कुछ प्रॉब्लम हो गई है, तो देखते हैं क्या प्रॉब्लम हुई है। तो स्वागत है आपका मेरा चैनल लाइफ विद एचके में। थोड़ा जल्दी जल्दी चलते हैं। आज भी मौसम बिल्कुल साफ। कितना भी जल्दी कर लो लेट हो ही जाते हैं। पर मौसम थोड़ा सा ठंडा हो गया और आज ज्यादा। रोड देख के क्रॉस करते हैं। चलो भाई, देखते क्या हुआ है। पता नहीं बच्चों को क्या हो जाता है, कुछ फिर उन्होंने पंगा कर दिया होगा। बच्चे काफी आते हैं तो लड़ाई भी करते रहते हैं ना आपस में बार बार, ये इसलिए। देखिए कितना अच्छा नजारा है। फिर तो देख के पता लगेगा क्या हुआ है। तो देखिए, अब मैं अपनी कोचिंग को खोल रहा हूँ, और जिस बच्चे ने मेरे को बोला था कि कुछ इमरजेंसी पड़ गया, वो खुद ही नहीं आया है। पता नहीं क्या करते हैं आजकल के बच्चे भी। आज जरा कोचिंग खोल रहे हैं हम। चलो, जय माता दी। ये ताला रखा मैंने। ये मैंने खोल दिया कोचिंग। ये है मेरा कोचिंग सेंटर। तो देखो, यही हुआ था। ये बच्चे का फोन आया था कि कुछ इमरजेंसी हो गई है। तो कोई इमरजेंसी नहीं थी, इन दोनों की छोटी सी लड़ाई हो गई थी, पर अब इन दोनों की दोस्ती हो गई है। मेरे को साहिल का फोन आया था कि उसकी लड़ाई हो गई है। तो तुमसे हुई थी लड़ाई? हाँ सर। तो अब तुम्हारी बात सॉर्ट आउट हो गई? हाँ सर। तो साहिल ने मेरे को किस नंबर से फोन किया था? मम्मा के नंबर से। अच्छा, नहीं किया था। नहीं किया था? हाँ सर। अच्छा, तो मतलब ये झूठ बोल रहा है साहिल? नहीं। मतलब लड़ाई हुई थी तुम्हारी छोटी सी, हाँ सर। अब सॉर्ट आउट हो गई? अब तो कोई इमरजेंसी नहीं ना? तुम्हें पता है मैं कितना भाग के आया हूँ ट्यूशन से, सॉरी घर से अपने, घर से। हाँ सर। है ना? हाँ सर। ठीक है। तो वेलकम टू माय ब्लॉग लाइफ विद एचके। तो मैं पहुंच चुका हूँ। ये बहुत ही अच्छे अच्छे बच्चे हैं, इनको मैं पढ़ाऊंगा। ठीक है, एक बच्चा कैमरा चाहिए तो वो थोड़ा सा छुपता है, पर चलो कोई बात नहीं। ठीक है, ये जी सामने। अब मैं आपको एक चीज और दिखाता हूँ। ये मेरा छोटा सा कोचिंग सेंटर, और ये माता रानी, इनकी वजह से कोचिंग बहुत अच्छा चल रहा है। तो थैंक यू माता रानी। तो आज का कोचिंग खत्म हुआ। होप करते हैं आपको ये ब्लॉग अच्छा लगा होगा। तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना। थैंक यू सो मच। क्लोजिंग टाइम कोचिंग का। जय माता। चलो भाई, अब